इस नई नवेली एक्टिवा में से की आवाजें आ रही थी। इसका कस्टमर इससे परेशान होकर हमारे पास पहुंच चुका। साइलेंसर को हटाने के बाद हमें पता चल चुका था कि इसका एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम का सॉल्यूशन पता चलते ही हमने इसे ऑपरेशन थिएटर में घुसेड़ दिया और इसको आड़ा लिटाकर इसके अंदर ड्रिल मशीन से जो घुमाई कि बोल्ट के अकड़ के टुकड़े टुकड़े कर डाले। इसके अंदर छोटा होल गिराने के बाद हमें यह ज्ञात हो चुका था कि अब ये बोल्ट ढीला हो चुका है। इस बोल्ट को ढीला होते देख हमने तुरंत प्रभाव में 12 mm का बड़ा वाला ड्रिल बिट इस्तेमाल किया, जिसके निरंतर प्रहार से इसकी बची कुची जड़ें भी कुचल के रख दी और धीरे धीरे ड्रिल बिट के साथ में ये घूमता घूमता नीचे जा गिरा। और इसी के साथ हमारा काम पूरा हो चुका था। हमारे वर्कशॉप का ये आखिरी काम था, इसलिए अब हम फकीर आदमी की तरह लेके चल पड़ेंगे जी।